घनश्याम जी, आप कहाँ पर व्यस्त हैं? आपका फ़ोन कब से बज रहा है। आपसे रिक्वेस्ट है, आप अपना फ़ोन उठा लीजिए। घनश्याम जी, आपसे कोई बहुत ज़रूरी बात करना चाहता है। आपका फ़ोन लगातार बज रहा है, कृपया अपना फ़ोन उठा लीजिए। घनश्याम जी, आपका फ़ोन बज रहा है, प्लीज़ पिक अप द कॉल।